Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня... अगले टोनी स्टार्क के लिए मुझे तुम पर भरोसा है, कहो एडिथ। हेलो। हेलो पीटर, मैं एडिथ हूँ, टोनी स्टार्क की हाईटेक सिक्योरिटी और डिफेंस सिस्टम। एडिथ का मतलब है इवन डेथ आई एम द हीरो। टोनी हीरोगिरी कभी नहीं छोड़ेंगे। वो तो है। स्टार्क ने तुम्हें चुना, उसने तुम्हें एवेंजर बनाया। मुझे वही एवेंजर चाहिए। मैं चाह भी जाता हूँ, उनका चेहरा दिखता है। पूरी दुनिया मुझसे पूछती है कि अगला आयरन मैन कौन बनेगा, और वो मैं तो नहीं हूँ ना हैप्पी। मैं आयरन मैन नहीं हूँ। तुम आयरन मैन नहीं हो, वो मेरा बेस्ट फ्रेंड था, पर एक नंबर का संगी। अपनी हर डिसीजन को लेकर वो डबल माइंडेड रहा करता था, पर तुम्हें लेकर उसके दिमाग में कभी कोई कंफ्यूजन नहीं रहा।